جیو سر کے تمام ناظرین کو خوش آمدید دیکھ رہے ہیں سپر سلوک اور آج ہم نے اس شو میں کچھ خاص مہمان بلائے ہیں ویسے تو آپ نے زیادہ تر کرکٹرز سے دیکھا ہوگا ہاکی پلیئرس کو شاٹ پلیئرس کو اور دیگر اسپورٹس کے جو ہے ایتھلیٹس کو آپ نے دیکھا ہوگا لیکن آج جو ہے یہ جو ہم شو کر رہے ہیں یہ ہم کر رہے ہیں پرو ریسلنگ کے اوپر اور اس کے ابھی کچھ دن پہلے ہی یہاں پر ایک اناؤنسمنٹ ہوئی کراچی میں ایک کمپنی پرو ریسلنگ سے لانچ ہوئی اور انہوں نے یہاں پر پریس کانفرنس کی کراچی میں اور انہوں نے اعلان کیا کہ اس سال جو ہے کئی باؤٹس کرائے جائیں گے کئی باؤٹس کرائی جائے گی کراچی میں جس میں کراچی اسلام آباد اینڈ لاہور جس میں انٹرنیشنل پروفیشنل ریسلرز جو ہے وہ حصہ لیں گے اور اس پریس کانفرنس میں تین پروفیشنل ریسلرز موجود تھے اور کمپنی کے جو ڈائریکٹرز تھے وہ بھی موجود تھے ان سب کو ہم نے آج دعوت دی ہے یہاں پر سپر ایکسکلوسو میں میں پہلے سب کا تعارف کرا دوں سب سے پہلے شاہد الحق صاحب ہیں ہمارے ساتھ جو کہ ڈائریکٹر پروجیکٹس ہیں پرو ریسلنگ انٹرٹینمنٹ کے پھر ان کے ساتھ سارا منور ہے جو کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پروجیکٹس ہے اس کمپنی کی اور آخر میں ذیشان بشیر ہے ڈائریکٹر مڈل ایسٹ ہے مڈل ایسٹ کے آپریشن دیکھتے ہیں اس کمپنی کے اور اگر میں اپنے لیفٹ سائڈ پہ آؤں تو مطلب اس سے بھاری بھرکم میرے حال سے ایتھلیٹس ہم نے کبھی نہیں بلائے ہوں گے اسٹوڈیو میں جو آج ہم نے بلائے ہیں سب سے پہلے میں تعارف کرا دوں وی ہیو وتھ اس ٹائنی آئن ہاؤ آر یو ٹائنی یہ واٹس اپ مین کول برو یو آر انجوائنگ یور سٹے ان پاکستان او مین سچ ا ونڈرفل پلیس ونڈرفل پیپل مین ونڈرفل فوڈ آئی لو پاکستان مین دیٹس گریٹ ٹو یو کول اینڈ دین وی ہیو انادر ریسلر دیٹس بادشاہ پہلوان خان پاکستانی بورن ان واک اینڈ اینڈ ناؤ پروفیشنل ریسلر اچھا آپ سے انگلش میں بات کی جائے اردو میں بات کی جائے پنجابی میں بات کی جائے کس طرح اردو میں بات کریں ٹھیک ہے یہ جو سلسلہ اسٹارٹ ہو رہا ہے یو آر پارٹ آف اٹ کتنا مطلب ہاؤ کین آر یو لوکنگ فارورڈ ٹو دس ایونٹ جی پاکستان میں پرو ریسلنگ ہونی چاہیے کیونکہ پاکستان میں جس میں پرو ریسلنگ فینس بہت ہیں لیکن کبھی ہوئی نہیں تو ان پرسن نہیں دیکھا یہاں پر نہیں کسی نے دیکھا نہیں لائیو ہمارے ساتھ ہے یاسین عثمانی ایم الجیریا انادر پرو ریسلر ہاؤ آر یو سوا جسٹ انگلش سو ویل بی آئی تھنک بادشاہ ول پلیئنگ دی رول پوسیبل اردو اچھا اسک ہم ہاؤ از ہاؤزنگ ان پاکستان سو فار comment ça se passe c'est bien comment ah, je suis venu on est venu ça a plutôt fait qu'on est là au Pakistan j'ai très bien été accueilli très beau pays très belle ville à Karachi je suis très content d'être là et j'espère revenir autre chez drake qui est drake hai pehli baar Karachi bahut acha shehar hai pakistani log bahut acche hain khana acha hai to bahut khush hai کھانا سب کو پسند آ رہا ہے بہت جلد واپس آنا چاہ رہے ہیں ادھر کھانا بہت پسند تھا لوگ ٹینی ون جس ونس مول کوشچن بیکاز واز دس آئی واز ریڈنگ یور پروفائل اینڈ یو ویٹ اراؤنڈ 300 پاؤنڈز اینڈ یو آر مور دین 6 فیٹ ٹال اینڈ یور نیم ٹینی آئن Yeah, you took this name yourself for professional wrestling? Or? Of course, man. Tiny Iron is a great invitation for a conversation, man. That's why you're asking that question, man. We can talk exactly. Now, man. We can become friends, man. You know what I'm saying, brother? Definitely. So, I like to be friends with you. Yeah, I like to be on the left side. I like to keep right. It, bro. But you're from UK? You're based in London? Yeah, based in London. Born and bred, okay. Yeah. Okay. That's great. And I read one very interesting thing about you is that you've also been in the security for a lot of celebrities and high-profile people. Yeah, yeah. That's how it got all started, you know. I used to look after the celebrities, you know, superstars and the singers and the rappers. Right. You know, from there, and then I became the star myself. Okay. So okay. I couldn't follow one no more, you know. I become the star myself. You enjoy pro wrestling? Yeah, pro wrestling, that's my dream, my empire. That's my way forward to the stars, brother. Yeah. Right, great. اس طرف آتے ہیں شاید صاحب مطلب اس سے پہلے پاکستان میں اس لیے ہوئی ہے آپ کو یاد ہوگا بہت سال پہلے جب برادران تھے تو انہوں کو انوائٹ کیا تھا انہوں نے جاپان سے اور پھر کچھ پر انڈیا کے ریسلرز آئے تھے اسٹیڈیم پہ لاہور میں لیکن اس کے بعد یہاں پر کوئی پراپر آرگنائز نہیں ہوئی پرو ریسلنگ جو ہم کہتے ہیں یہاں پر پاکستان میں دیر از اے گریٹ ویورشپ فار پروفیشنل ریسلنگ خاص کر کے جب سے یہ WWE وغیرہ جو ہے مطلب مشہور ہوئی ہے اور ان کے ریگولر پروگرامز آتی ہے مجھے یہ بتائیں شاہد الحق صاحب کہ آپ لوگ کا یہ جو پروجیکٹ ہے ہاؤ ڈفرنٹ از اٹ فرام دا WWE
देखें बेस तो नो डाउट के इस लेवल पे जो कर रहा है वो WWE का है देखें बेस तो नो डाउट के इस लेवल पे जो कर रहा है वो WWE का है देखें बेस तो नो डाउट के इस लेवल पे जो कर रहा है वो WWE का है देखें डिस्कशन स्टार्ट होती है इतना पेट्रियोटिक पाकिस्तानी पाकिस्तान का झंडा लेके जाता है और मोर देन 500 आउट्स में ये पार्टिसिपेट कर रखा हुआ है और मैक्सिमम इसके विंस हैं जब परफॉर्मेंस को हम लोगों ने देखा और हम लोगों ने अपने दोस्तों ने किया तो हमारे जो CEO आसिम शाह जब उनसे उन्होंने कहा कि शायद भाई ये कहेंगे ओके हम लोगों ने इस इनिशिएटिव को किया और जब कोऑर्डिनेट किया इंटरनेशनली डिफरेंट लोगों से तो इसमें नो डाउट कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करनी पड़ी और एफर्ट्स के बाद जो है ना हमें इतने कंट्री के इतने को एक जगह पे एक दिन में इकट्ठा सबसे बड़ा जिसमें बादशाह ने और शाह साहब ने इतना ज़्यादा ग्रेट करेक्टर रोल प्ले किया कि इंटरनेशनली टूर्स करके हम लोग डिफरेंट कंट्रीज में जाके इन लोगों को हम लोगों ने यूनाइट किया और एक जगह पे लेके आए और फिर हम लोगों ने जो मेन काज रखा है दैट इज टू रेज द ग्रीन फ्लैग हाई ठीक सो मेन ये है बेसिकली टू प्रमोट पाकिस्तान थ्रू रेसलिंग सारा मुझे एक बात बताएं आई मीन गिवन द सॉर्ट ऑफ सिचुएशन वी आर फेसिंग इन पाकिस्तान नाउ डेज सिक्योरिटी के बड़े मतलब खदशात रहते हैं डिफरेंट स्पोर्ट्स में टीमें आ नहीं रही अभी जाके PSL का फाइनल हुआ तो हाउ डिफिकल्ट हैज इट बीन टू यू नो कन्विंस दीज इंटरनेशनल रेसलर्स टू बेसिकली साइन अप फॉर दिस इवेंट इन पाकिस्तान इन डिफरेंट सिटीज Actually, thank you so much for inviting us on such a nice platform. ताकि हम ये बता सकें कि क्या ख्यालात थे और क्या हमारे ambitions थे कि हमने इतना बड़ा event जो है उसको portray किया यहाँ पे पहली बात हम अपनी government का और armed forces का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं In fact, this is a tribute to armed forces and government कि उन लोगों ने हमें ये इतना सेफ एनवायरनमेंट दिया कि हम इतने सारे मुल्कों के रेस्लर्स को यहाँ पे लाने के लिए कन्विंस कर सकें okay. तो इसमें बहुत बड़ा रोल है आर्म फोर्सेस का बहुत बड़ा रोल है गवर्नमेंट का थीक. और पाकिस्तानी नेशन का दे आर सो वेलकमिंग कि आप किसी भी मुल्क में जाके अगर पाकिस्तान के लिए लोगों को कन्विंस करते हैं तो दे आर लाइक ओके फाइन हॉस्पिटैलिटी बहुत है हाँ हॉस्पिटैलिटी बहुत है तो इट वॉजंट दैट डिफिकल्ट बट अल्हम्दुलिल्लाह विद द सपोर्ट ऑफ गवर्नमेंट आर्म फोर्सेज एंड आवर नेशन वी हैव मेड इट पॉसिबल व्हेन यू से गवर्नमेंट and armed forces like you have had contacts with the government and armed forces and they have basically assured you all that you all should go ahead with these events and they'll take care of the security and all that sort of stuff we're basically in negotiation with them and definitely they'll support this sort of event but jo mera point tha kehne ka wo ye tha कि आर्म फोर्सेस ने पाकिस्तान को इतना सिक्योर बना दिया है विद द कोऑपरेशन ऑफ गवर्नमेंट दैट वी बिलीव कि अगर हम किसी भी कंट्री से कोई भी सेलिब्रिटीज लेकर आते हैं तो पाकिस्तान इज द सेफेस्ट प्लेस एंड पीसफुल प्लेस जहां पे हम कोई भी स्पोर्ट इनिशिएट कर सकते हैं आई थिंक जो अभी PSL का फाइनल हुआ उसमें पूरी गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी इन प्रोवाइडिंग द सिक्योरिटी एंड दे डिड अ ग्रेट जॉब विद दैट सो आई थिंक दैट वाज अ वेरी व्हाट डू कॉल इट अ वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट टू अट्रैक्ट पीपल टू पाकिस्तान जीशान साहब मुझे बताएं आप लाइक यू आर लुकिंग आफ्टर मिडिल ईस्ट ऑपरेशंस सो बेसिकली लाइक व्हाट डू यू लाइक व्हेन वी से मिडिल ईस्ट ऑपरेशंस आर यू लुकिंग टू एक्सपेंड दिस दिस प्रो रेसलिंग एंटरटेनमेंट टू अदर कंट्रीज एज वेल फ्रॉम पाकिस्तान लाइक फर्स्ट फोकस जो हमारा है इट्स ऑन पाकिस्तान हम पाकिस्तान में आके सबसे पहले तो इसको इंट्रोड्यूस कराया अब कराने के बाद इसको उस लेवल पे लेके जाएंगे इंशाल्लाह कि पाकिस्तान में सबसे पहले इसको हम चलाएंगे उसके बाद हमारे प्लान्स हैं कि इसको दुबई की साइड पे लेके जाएंगे और डिफरेंट कंट्रीज में okay. अब इसमें इन्वॉल्वमेंट बहुत सारी कंट्रीज हैं जैसे आपको पता है कि 20 कंट्रीज से 25 प्लेयर्स आएंगे तो उसमें हमारा ये है कि हम इनको एक एक वर्ल्ड चैंपियनशिप टाइप हम दिखाना चाहते हैं ठीक है ठीक है तो उस लेवल पे लेके जाना चाहते हैं कि एक्चुअली लाइक बेसिकली आप लोग एक सीरीज ऑफ इवेंट्स कराएंगे सीरीज ऑफ बाउट्स कराएंगे बिटवीन प्रोफेशनल रेसलर्स वेल नोन प्रोफेशनल रेसलर्स एग्जैक्टली ओके ओके एंड दे लाइक यू विल हैव सॉर्ट ऑफ अ चैंपियनशिप बेल्ट और समथिंग लाइक दैट एब्सोल्युटली ये वर्ल्ड चैंपियनशिप बेल्ट क्योंकि इसमें 20 कंट्रीज इन्वॉल्वड हैं ओके तो इसलिए हमने इसको वर्ल्ड चैंपियनशिप वी आर कंपेटिटर विल बी कंपेटिटर ऑफ WWE वन डे ओके ओके अब बादशाह WWE इट्स वेरी बिग मतलब बहुत बड़ा है WWE और यहाँ पर मतलब सिर्फ पाकिस्तान में आई थिंक वर्ल्ड ओवर इन मोस्ट कंट्रीज बहुत ज्यादा व्यूअरशिप है उसकी यहाँ पर
ابھی آپ نے دیکھا ریسنٹلی پاکستانی ریسلر بین انٹروڈیوسڈ ان دی ڈبلیو ڈبلیو ای, لیکن آئی واز ریڈنگ یور بیک گراؤنڈ, یو ہیو بین ویری ایکٹیو ان یو ایس اے اینڈ ادر کنٹریز, تو آپ کو مطلب یہ شوق کیسا آیا پرو ریسلنگ کا ایک دم سے, مطلب بیکاز ان پاکستان جنرلی تو کرکٹ کی طرف ہی لوگ جاتے ہیں, مائل ہوتے ہیں یا پھر دوسرے اسپورٹس کی طرف ہوتے ہیں, کیونکہ ہم کنگ ہیں, کنگ کے اپنے رول ہوتے ہیں. کنگ ابھی آپ بن گئے ہیں کہ ابھی آپ بنیں گے؟ نہیں, بچپن سے ہم کنگ رہے ہیں. نہیں, بس یہی ہے کہ جب تین چار سال کا تھا تو پاپا ریسلنگ دیکھتے تھے ٹی وی میں. ٹھیک. تو کرتے کرتے تو ایک دو بار جب پاپا کچھ کر رہا ہو, کچھ دیکھ رہا ہو, تو بچہ ویسے ہی کرتا ہے. تو کرتے کرتے جب میں 12-13 سال کا ہوا تو دیکھتا تھا کہ ہم جب بچے ہوتے ہیں, بندہ جب ریسلنگ دیکھتا ہے تو ریسلرز ہوتے ہیں لائک سپر ہیروز بچوں کے لیے, تو میرا کوئی سپر ہیرو نہیں تھا کہ جس کو دیکھ کے میں اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر سکوں کہ جی یہ میرے جیسے لگتا ہے, پاکستانی ہے. نہیں تھا بھائی, ہیرو کوئی نہیں تھا میرے لیے. تو پھر میں نے کہا کہ میں نے سوچا جب 14 سال کا تھا, میں نے سوچا کہ میں وہ ہیرو بن سکتا ہوں پاکستانیوں کا, جو سا پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکتا ہوں, پاکستان کو ریپرزینٹ کرے اس گیم میں. تو رائٹ رائٹ, تو جب میں 16-17 سال کا ہوا تو میں نے ٹریننگ اسٹارٹ کی ہے فرانس میں. تو پھر کرتے کرتے فرانس میں بھی میں نے ریسلنگ کیا, اسپین, بیلجیم, تھوڑا امریکہ میں بھی ٹریننگ لیا, تو آگے پیچھے اب جاتا رہتا ہوں. تو اب انشاء اللہ ابھی پاکستان میں اگلے بس جسٹ ٹو ایکسپلین ٹو آور ویورز, بیسیکلی ہمارے جو لوگ ہیں وہ صرف دیکھتے ہیں ڈبلیو ڈبلیو ای کے ریسلنگ میچز دیکھتے ہیں یا کچھ اور آتی ہے ٹی این ٹی وغیرہ کی, بٹ لائک بیسیکلی اس وقت سیٹ اپ ہے کیا, مطلب جو پروفیشنل ریسلنگ ہوتی ہے لائک دے آر ڈفرنٹ, کیسے بولتے ہیں, ایونٹس ہیلڈ, جیسے ڈبلیو ڈبلیو ای الگ ہے تو پھر کوئی اور بھی کمپنیز ہیں جو کراتی ہیں یہ پرو ریسلنگ؟ دنیا میں بہت ساری کمپنی ہیں پرو ریسلنگ کی, تو ہم ان شاء اللہ ابھی ٹرائی کر رہے ہیں, ہمیں اپنی برانڈ بنائے پاکستانی برانڈ, جیسے یہ آپ لوگ پاکستان میں ٹرائی کر رہے ہیں پرو ریسلنگ کے نام سے. انڈیا میں بالی ووڈ ہے, پاکستان میں لالی ووڈ ہے, جیسے ڈفرنٹ ڈفرنٹ ہر کنٹری کا نہیں ڈفرنٹ ہوتا ہے. بس رائٹ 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 ٹائنی, آئی مین کمنگ ٹو پاکستان the first time, I think you must have heard a lot about Pakistan, I mean obviously in the UK, and then a lot of Pakistanis are there in the UK, a lot of Asians are there, so like how did you feel, I mean were there any concerns about coming here when you were initially invited to come here? When I heard all the rumors about this place and how it could be and what's it going to be like, I didn't really listen to it, man. But you know, since I came here and landed on Pakistani soil, I've seen nothing but love, man. You know, the hospitality's been great, the people's been lovely, man. You know, I feel like I'm Pakistani already, brother. I have the Pakistani power going through my veins right now, man. You know, so I love this country, man. I'll be back again in May for the big show, and back again and again and again, brother. You know, I can assure you one thing, that whenever inshallah these events start, these wrestling bouts are held, you're going to be one of the most popular wrestlers in Pakistan. I hope so, man. You know, I want that PWE championship belt, man. That's what I'm here for. That's man. Great. I'm here for that belt. But I think Baadshah will challenge you for that. Osmani will challenge you for that. We all want a piece of that belt, man. You know, I mean, that's the most. Are you up for the challenge? Are you going to let him have the belt, or you're ready for the challenge? We all competitive, bro. We all want that prize belt. It's PWE championship. رائٹ, شاید ہم یہ بتائیں کہ یہ جو آپ لوگ ایونٹس کرنے جا رہے ہیں, اوبویسلی آئی واز ریڈنگ دیٹ وے بیرٹ ہے, اوکے, جو فارمر ڈبلیو ڈبلیو ای کے بڑے سپر اسٹار. جان سینا کے رومرز چل رہے ہیں, اس میں کوئی مطلب ہے صدا؟ جان سینا کا سرپرائز بھی انشاءاللہ قوم کو ہم کبھی دیں گے, اور وی آر لوکنگ فار, ہماری بات چیت چل رہی ہے, اور ڈفرنٹ اسٹارز ہیں جن کو ہم لوگ وقت کے ساتھ ساتھ لاتے رہیں گے, کیونکہ پی ڈبلیو ای پروڈکٹ کو اگر ہم لوگوں نے پاکستان کے بیس پہ انٹرنیشنل لے کے جانا تو ہمیں کچھ انٹیٹیز کو اور انوالو کرنا پڑے, ٹھیک ہے, اینڈ وی آر لوکنگ فار, ٹھیک ہے. اور پلیز کریے جی, جو کنٹریز ہیں اس میں یورپ کے تقریباً سارے مین کنٹریز ہیں, جرمنی سے ہے, فرانس سے ہیں, یو کے سے ہیں, آئرلینڈ سے ہیں, بیلجیم سے ہیں, اور ہیو دے لائک سائنڈ دی کانٹریکٹس؟ جی بالکل, ایوری تھنگ از ڈن جی, اور ایوری تھنگ از ڈن, اب صرف ان کے آنے کا انتظار. ٹھیک ہے, تو یہ جو آپ لوگ آرگنائز کریں گے اس میں مطلب جیسے جو ریفریز ہوں گے اور جو ول لک آفٹر دی ٹیکنیکل اسپیکٹس آف دیس تھنگز, سیٹنگ اپ دی رنگ اینڈ آل دس سٹف سٹف, اس کے لیے بھی آپ لوگ مطلب انٹرنیشنل ریفریز ہیں اس میں, جو بیسیکلی یہ 25 لوگوں میں ریفریز ہیں, تو اوکے ٹیکنیکل اسٹاف آ رہا ہے ان کا, اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اس کے جو اناؤنسرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے.
मैं एक स्ट्राइकर हैं जो कि वेल नोन नेम, बिल्कुल वेल नोन नेम है WWE से, वो अनाउंसमेंट के लिए भी आएंगे और रिंग रिंग रेस्टर जो है वो भी आ रही है. ओके, और इसमें सारे मिक्स है सब. ओके, आप सारे मुझे एक बात बताइए, ये व्हेन यू ऑर्गेनाइज सच अ बिग इवेंट, ऑब्वियसली बात है बहुत पैसा इसमें इन्वॉल्व होता है, लेकिन अभी जो इनिशियल आप लोग को जो कैसे बोलते हैं इंडिकेशंस आई है मार्केट से, पाकिस्तानी मार्केट से, हाउ पॉजिटिव आर दे, लाइक आर पीपल इंटरेस्टेड इन सीइंग प्रो रेसलर्स टेक पार्ट इन बाउट्स इन पाकिस्तान? आपकी बात का जवाब मैं ऐसे दूंगी कि जो हम ये सपोर्ट कर रहे हैं, पहले तो हम ये सपोर्ट ला रहे हैं पाकिस्तान के बेटर इमेज के लिए, ताकि वर्ल्ड वाइड लोगों को पता चले कि पाकिस्तान इज अ पीसफुल कंट्री एंड वी वेलकम ऑल सॉर्ट ऑफ स्पोर्ट्स इन पाकिस्तान. सेकेंडली, वी आर डूइंग दिस स्पोर्ट फॉर बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तानी पीपल टू. ओके, और उसमें हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एवरी ब्रांड, एवरी इंडस्ट्री, एवरी इंडिविजुअल शुड पार्टिसिपेट इन देयर ओन कैपेसिटीज. ठीक है, वी आर नॉट लिमिटिंग पीपल के ये है ये है ये है, बट वी आर डेवलपिंग अ सिस्टम जो लॉन्ग टर्म हो, हर हर इंडिविजुअल के लिए वो बेनिफिशियल हो. इट्स नॉट अबाउट अब के जी हम अपने आप को बेनिफिट कर लें या हम किसी एक ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट कर लें. इट्स अबाउट एवरीवन नाउ, इट्स अबाउट द नेशन नाउ. द होल नेशन हैज टू कंट्रीब्यूट इन दिस एक्टिविटी एंड ऑब्वियसली सबको इसका बेनिफिट जाएगा. तो पीपल आर वेरी मच इंटरेस्टेड, पीपल आर वेरी मच कोऑपरेटिव इस इवेंट को लेकर, एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू हैव अ वेरी नाइस रिस्पॉन्स फ्रॉम मार्केट. राइट, आई विल टेक अ ब्रेक, एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, कल वापस आते हैं तो देन विल कैरी ऑन अवर डिस्कशन विद आवर गेस्ट टुडे. सुपर एक्सक्लूसिव देख रहे हैं आप, और आज हम प्रो रेसलिंग पे बात कर रहे हैं. हमारे साथ प्रोफेशनल रेसलर्स भी बैठे हैं स्टूडियो में, इनसे भी हम मजीद और बातचीत करेंगे. ब्रेक हमें ज्वाइन कीजिएगा. वेलकम बैक, देख रहे हैं आप सुपर एक्सक्लूसिव, और आज वो रेसलिंग पे हम ये शो कर रहे हैं, और हमारे साथ प्रोफेशनल रेसलर्स भी है, कुछ ऑफिशियल्स भी है, ऑर्गेनाइजर्स भी है, और जीशान बशीर जो कि डायरेक्टर ऑपरेशंस है प्रो एंटरटेनमेंट रेसलिंग के. जीशान, मुझे एक बात बताएं कि पाकिस्तान हैज़ अ हिस्ट्री ऑफ रेसलिंग, हमारे ट्रेडिशनल स्टाइल की रेसलिंग हमेशा रही है, और बड़ा नाम था है अभी भी, मतलब कुछ वेल नोन नेम्स है, बोलू ब्रदरान वगैरह. अब ये जो बाउट्स आप करेंगे, अब तो क्योंकि मतलब जो मुझे जितना नॉलेज है वे कि देयर इज अ यूरोपियन स्टाइल ऑफ प्रो रेसलिंग, देयर इज अ मैक्सिकन स्टाइल ऑफ प्रो रेसलिंग, तो इसमें कुछ आप लोग देसी स्टाइल भी लाने की कोशिश करेंगे, कुछ उनको भी इन्वॉल्व करने की कोशिश करेंगे? हम बेसिकली ये हम इंटरनेशनल लेवल पे जो रेसलिंग होती है, WWE के लेवल की बात हो रही है, उसकी तरह की ये रेसलिंग होगी. और इसमें हमने ये किया है कि इंशाल्लाह अपने जो हमारे इसमें लोकल टैलेंट है, हम इसको भी उठाएंगे, हम इसको अपने साथ में लाएंगे और इसकी एक इंडस्ट्री बनाएंगे पाकिस्तान में, जो कि आगे जाके हमारी हेल्प करेगी कि हम एक्सपेंड करें इसको दुनिया में. ठीक, जीशान, यू थिंक पाकिस्तान, आपको लगता है पाकिस्तान में पोटेंशियल है टू टर्न प्रो रेसलिंग इनटू इंडस्ट्री, जस्ट लाइक जैसे कि हम WWE और दूसरे इवेंट्स को देखते हैं? एब्सोल्युटली, पाकिस्तान में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है. बहुत सारे ऐसे हमारे जो बॉडी बिल्डर्स हैं वो हम यूज कर सकते हैं इस रेसलिंग के लिए, और आगे जाके जो ये बॉडी बिल्डर्स हैं इनके साथ एक हम इंडस्ट्री क्रिएट करें, इनके ट्रेनिंग कैंप्स क्रिएट करें जहां पर इनको हम ट्रेन करें, प्रॉपर ट्रेन कराएं, और इन बादशाह खान और इन कंपनी की मदद से इनको ट्रेन करके और आगे लाया जाए. ठीक ठीक, बादशाह, मुझे एक बात बताइए, जो आजकल जैसे ये जो प्रो रेसलिंग होती है, इज देयर अ स्पेसिफिक स्टाइल दैट यू ऑल अडॉप्ट, जिसको आप लोग मतलब कैसे मतलब प्रैक्टिस करते हैं? ये होता है क्या, ये जैसे हम करते हैं ना, हम जो सिखाया जाता है डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल, जैसे कि मैंने स्टाइल मैक्सिकन स्टाइल का किया हुआ है, सीखा हुआ है, यूरोपियन स्टाइल सीखा हुआ है. ठीक, तो हमें अडेप्ट करना पड़ता है क्राउड के लिहाज से. क्राउड भाई, ये यूके में जाओगे ज्यादा चेन रेसलिंग वगैरह होगी. ओके, यूरोप मतलब डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट पॉपुलर, डिफरेंट भाई, डिफरेंट डिफरेंट होता है. तो यहाँ जो पाकिस्तान में जो यहाँ पर क्या आप लोग ज्यादातर अमेरिकन स्टाइल इधर चलेगा ज्यादातर? ओके ओके, फ्री स्टाइल बेसिकली, मतलब एंड तक बंदा बाहर रिंग से सर फटे में फोन निकल रहा है, मतलब लोगों मजा आ रहा है वो रोमन स्टाइल किस्म की यहाँ पर जो है वो लगेगा. टाइनी, यू प्रैक्टिस लाइक बेसिकली द यूरोपियन स्टाइल ऑफ प्रो रेसलिंग, और यू हैव अडॉप्टेड टू अदर स्टाइल? माय स्टाइल इज, यू नो, व्हाटएवर इट टेक्स टू विन. ओके,
you know, so whatever style I need to take to win, that's the style I have to come with. Okay. You know, you, you can adopt while in the ring. You don't need to, like, follow a particular style. Whoever my opponent is, and I have to look at them, the way I have to go about beating them is what style I need to use to defeat them in that ring. Okay. Okay. You know, okay. So, okay. Just depends on my opponent, man. Right. And, yeah. How many bouts have you taken, professional wrestling? Oh, man, probably over 50, maybe 50, over, okay. Over 100, man. And what's your win ratio? 98%. Wow. 98%? Yeah, 2% disqualifications. The disqualification? Yeah, because I got carried away, you know. I didn't stop, you know. Yeah. You got carried away and you didn't follow the rules. I didn't follow the rules, man. Okay. So, you know, 2% disqualification. Baadshah, Yacine se zara main ye puchna chah raha tha ki he's from Algeria. Aur obviously, France mein Algerians bahut hai. But it's very rarely that you hear ke matlab wrestling mein, pro wrestling mein, matlab Asia se ya kaise bolte hain Arabic countries se log hissa lete hain. What attracted him to pro wrestling? Oui, donc pour toi t'as choisi le catch. En gros, les autres, tu vois, c'est d'autres sports. Comme moi, les personnes ils aiment plus cricket, tu vois. Pourquoi toi t'as regardé pareil aussi? Bah déjà au Maghreb ils aiment beaucoup la lutte et moi j'ai fait beaucoup de sports de combat comme du judo, de la lutte aussi, j'ai fait du karaté, de la boxe et le catch c'est un sport qui réunit un peu tous ces sports de combat là et c'est pour ça que je me suis intéressé au catch. Ils disent que dans les Maghreb countries, mais zyadatar jo wrestling, Olympic wrestling, jisme mat wrestling hoti zyadatar wo chalti hai. Ha, exactly. To isne ye bhi kiya hai, sath judo bhi kiya, karate sath sath judo, karate aur boxing bhi kiya. Aajkal mixed martial arts bhi bahut chalta hai. Yes, bhai different is sport kiya na, to karte karte usme tab wrestling, pro wrestling mein gaya, kyunki pro wrestling ek mix of all kumbha combat styles में आना combat sports के नहीं होते वो ठीक है mix है भाई सारे mix करके ना एक pro wrestling बनती है. Okay, okay. Usmani कितने मतलब ये कब से है professional wrestling? Has he just started out or? Ça fait combien de temps que tu fais du catch? J'ai commencé sérieusement en 2010. 2010 में seriously start किया, लेकिन इससे पहले भी भाई 2007 में start किया था. ठीक है. फिर उसने छोड़ी है, फिर लेकिन seriously 2010 में फिर प्रॉपर मतलब फ्रेंच इज अ ब्यूटीफुल स्वीट लैंग्वेज, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें समझ नहीं आती. आइंदा जब आप लोग आएंगे हम सीख लेंगे कि फ्रेंच किस तरह बोलते हैं, तो हम डायरेक्ट आपको ठीक है बस क्या करेंगे, देन आई विल टॉक टू यू डायरेक्ट इन फ्रेंच, डोंट वरी. Usmani शायद सर, यू हैव बीन इन्वॉल्वड, यू आर प्रीटी एक्सपीरियंस, मतलब आपका बैकग्राउंड जो है डिफरेंट स्पोर्ट्स में आपका इन्वॉल्वमेंट रहा है. यू हैव बीन अ फिटनेस ट्रेनर, यू हैव बीन इन्वॉल्वड विद द पाकिस्तान क्रिकेट टीम, विद द स्क्वॉश टीम, यू हैव वर्कड विद जान शेर, पहले भी आपने इवेंट्स ऐसे इस टाइप के कराए. तो अभी ये जो आप इसमें इन्वॉल्व हुए हैं, अभी तक जो कुछ आपने देखा है, व्हाट्स योर एक्सपीरियंस सेइंग, मतलब इज दिस गोइंग टू बी अ बिग बिग ब्रांड इन पाकिस्तान फॉर पाकिस्तान, इज दिस गोइंग टू बी अ बिग ब्रांड? बिल्कुल बिल्कुल. ये वहीद भाई, आप मेरे ख्याल से इसको बहुत अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि हमारा बिग ब्रांड इस वक्त क्या है. और आप इसको जब एनालाइज कर जाते हैं तो उससे कम नहीं होगा. ओके ओके. इंशाल्लाह हम लोग जिस तरीके से लेके चल रहे हैं, हमारे साथ बड़े प्रोफेशनल लोग हैं. लेकिन आपको ये तो पता है ना कि मतलब पाकिस्तान में जो करते रहता है रेसलिंग वगैरह में, चाहे वो किसी भी स्टाइल की रेसलिंग के हो, उनको साथ लेके चलना पड़ता है. श्योर. ये देखें, हमारे देखें तीन तरह की रेसलिंग जो है ना वो हो रही है. मैं प्रोफेशनल रेसलिंग हम लोग लेके आ रहे हैं. ऑलरेडी जो हो रही है वो रिंग मैट रेसलिंग हो रही है, जो ओलंपिक के लिए हमारे सारे एथलीट्स तैयार होते हैं. और फिर हमारी देसी जो कुश्तियां खाड़े में खेली जाती है. इस फर्क ऐसा कि मैं एक इंटरव्यू में नासिर बोलू के साथ था, तो ही अप्रिशिएटेड कि अगर ये होगा तो यार कमर में नासिर बोलू के साथ था तो ही अप्रिशिएटेड कि अगर ये होगा तो यार कमर में स्पेशल शो हमने किया था, उसमें आए थे नासिर, तो एग्जैक्टली बात उन्होंने बोली. उन्होंने कहा यार कमर स्पेशल शो हमने किया था, उसमें आए थे नासिर, तो एग्जैक्टली बात उन्होंने बोली. उन्होंने कहा यार कमर की चीज आती है तो हम लोग जो है ना इसको सपोर्ट करेंगे. इवन उन्होंने इस चीज के लिए भी, मैं वैसे भी मिला हूँ डिफरेंट लोगों से, इवन जिन्होंने सबसे पहले पाकिस्तान में प्रो रेसलिंग का एक मैच करवाया था नोकी और अकील वान का, इज हाजी अफजल साहब, और मैं उनसे मिला हूँ तो आप यकीन करेंगे कि उनका वो कहते हैं कि मैं यूं फील कर रहा हूँ कि आपने मेरी ड्रीम को पूरा कर. ओके ठीक है.
उन्होंने भी एक बहुत अच्छी कोशिश की थी और एट दैट टाइम स्टेडियम फुल था और नोकी और अकी पहलवान हाँ, वो तो बड़ा मतलब ह्यूज था। हकीकत यह है कि इस चीज की फैन फॉलोइंग बहुत है और हम लोग ना सिर्फ इन देसी कुश्तियों के लिए हम लोग करेंगे, हमारा एक पूरा प्लान फॉलोइंग बहुत है और हम लोग ना सिर्फ इन देसी कुश्तियों के लिए हम लोग करेंगे हमारा एक पूरा प्लान फॉलोइंग बहुत मतलब इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट टू बेसिकली इट्स अबाउट मतलब बहरहाल हमारी ह्यूमन नेचर है कि जहाँ मतलब कॉम्बैट स्टाइल कोई भी नहीं जाती है तो पसंद तो लोग करते हैं, इट्स वेरी इजी टू रिलेट टू। लेकिन आपको लगता है पाकिस्तान में लाइक यू सेड लाइक जिशान सेड के आप लोगों की कोशिश ये होगी कि पाकिस्तानी बच्चों को भी चांस मिले इसमें और उनको भी मतलब आगे लाया जाए, बट व्हेन आई लुक एट टाइनी और आई लुक एट बादशाह उस्मानी इनकी फिजिक में देखता हूँ तो आपको लगता है पाकिस्तानी जो हमारे बच्चे हैं मतलब कैन दे रीच दिस लेवल? आप यकीन जानिए कि हम जहाँ जा रहे हैं हमें टैलेंट नजर आ रहा है और हम अगर जिम में किसी में टाइनी जैसा नजर आया आपको टैलेंट? बिल्कुल टाइनी जैसे ही कई लोग नजर आए। अच्छा, बिल्कुल, और मुझे यकीन है कि हमें जो है ही सेइंग दैट लॉट ऑफ पीपल इन पाकिस्तान अपकमिंग रेसलर्स वो जस्ट लाइक टाइनी यू शुड बी प्रिपेयर्ड फॉर द बाउट्स। आई बिलीव सिक्स फीट फोर इंच सिक्स फीट फाइव इंच और मैंने लोगों को देखा है विद मोर देन 22 बाइसेप्स मुझे नजर आए। ओके, अच्छा, सिर्फ ये बॉडी जरूरी नहीं है, बॉडी के साथ साथ जो इसकी ट्रेनिंग है जिसके भी चाहिए आप। जिसके लिए एक ट्रेनिंग का सिस्टम है, बल्कि कल भी एक बात हो रही थी बादशाह के साथ तो बादशाह ने यही कहा कि इसके लिए जो है ना आपको सेफ्टीज और मेंटल ट्रेनिंग की ज्यादा जरूरत है। ओके, कि ये रेसलिंग जो है प्रो रेसलिंग ना सिर्फ एक कंप्लीट स्पोर्ट है बल्कि ये इसके साथ साथ जो है एक एंटरटेनिंग भी है, लाइक एक्टिंग, एंटरटेनमेंट। एग्जैक्टली, वो ये इन चीजों सारों को पूरा होना जो है ना, बट एट द एंड ऑफ द डे एंटरटेनमेंट है, बिल्कुल है। और नॉट रॉन्ग, पहले वर्ल्ड इसको फेडरेशन करके एंटरटेनमेंट किया इसीलिए गया था कि इट्स इंडस्ट्री, इट्स इंडस्ट्री। लेकिन एट द सेम टाइम बात ये भी है कि जो फाइट्स होती हैं, जो रेसलर्स अपनी जान लगाते हैं और जो उनको मतलब द इंजरीज दे सस्टे, जो उनको वहां पर जो भुगतना पड़ता है, मार पड़ती है, जो फाइट्स होती है, दे आर रियल। आई मीन वो चोटें हैं वो तो मेड अप नहीं होती, वो तो रियल होती है। तो एंड फिर मतलब जितनी मेहनत ये लोग करते हैं टू गेट रेडी टू गेट टू दैट लेवल की जाके लड़ सके, तो आई थिंक दैट्स रियल। तो ये आप लोग के पास तो बड़ा अच्छा मौका है दिखाने का लोगों के दिस इज नॉट जस्ट एंटरटेनमेंट, इट्स प्रॉपर स्पोर्ट। ये जो हम टीवी पे देखते हैं वो हमें शायद ऐसा महसूस होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरे ख्याल से आपको जिशान ज्यादा बेहतर बताएंगे, क्योंकि पिछले दो महीने पहले ये फ्रांस में एक शो देख के आए। तो ये आपको सही बताएंगे कि असल में क्या किया। बेसिकली हम इनवाइटेड थे फ्रांस में जो इनकी रेसलिंग हो रही थी वहाँ पे, तो वहाँ पे इन्होंने ये जिशन अभी मतलब दे टेक पार्ट इन दे आर अलाइंड विद सम कंपनी राइट नाउ दे आर वर्किंग विद फ्लैश की अपनी जो हमारा चौथा पार्टनर फ्लैश गॉर्डन जो है, फ्लैश गॉर्डन के साथ उन्होंने अपना एक बनाया हुआ है, तो फ्रांस के अंदर ये मिलके कर रहे थे, तो वहाँ पे हमें इन्वाइट किया गया था। तो जब वहां पे गए तो इन्होंने हमें पूरा सेटअप दिखाया कि ये रिंग जो है ये कैसे बनता है। तो मेरे माइंड में और आई एम श्योर के अ लॉट ऑफ पाकिस्तानी कम्युनिटी और लोगों के माइंड में ये है कि जो फटा होता है वो जो जहां पर ये गिरते हैं वो एक कोई गद्दा रखा होता है इन्होंने या कुछ, बट इट्स नॉट लाइक दैट, इट्स एब्सोल्युटली नॉट लाइक दैट, इट्स लाइक दिस थिक बोर्ड है पूरा। अच्छा, बट देयर आर नो स्प्रिंग्स अंडरनीथ, नथिंग, इट्स जस्ट बोर्ड, उसको लगाते हैं और उसके ऊपर ये गिरते हैं, बिकॉज ऑफ देयर ट्रेनिंग, बिकॉज ऑफ द वे दे डू थिंग्स, उनको दे कैन सस्टेन दैट एंड्योरेंस है इनमें। नॉट ओनली दैट, जो रिंग के ऊपर जो वो रस्सा हम कहते हैं रस्सा लगा हुआ है जी, हमारे जिन में होता है यार रस्सा लगा हुआ है जाते हैं, यू हिट इट, फ्लेक्सिबिलिटी होती है वापस आ जाती है, बट नथिंग लाइक दैट। आई डिस्क्राइब इट एज के जैसे हमारे यहाँ पे बाहर बिजली की तार नहीं है, एग्जैक्टली उतनी मोटी है और वो तार लगी होती है उसमें, इट्स जस्ट अ सिंपल कवर ऑन टॉप, दैट्स ऑल। और मैं एज ए फन बेस पे हम रिंग के अंदर ही थे, तो मैं और हमारे एक और जो पार्टनर उसे फन के लिए नहीं करना चाहिए, कोई ना वो मैं भी बताता हूँ, फन के लिए भी गया ना तो बड़ा मुश्किल है, वो फन के लिए किया तो मैंने कहा यार रेसलर जाते हैं भाग के उसके साथ लगते हैं वापस आते हैं, मैं भाग के गया, लगा, जब मैं लगा तो
3-4 din idhar neel pada raha hai. I know. You need to train like them, you need to have physics like them to sustain all. Like Baadshah, mujhe ek baat batayein, ye jab aap log pro wrestling karte hain, hum jo dekhte hain, matlab follow karte hain, you will take a lot of beating. Matlab aap log maarte bhi hain, maar khate bhi hain. How do you sustain this? Matlab itna jab hum TV screens pe dekh rahe hote hain, hame lagta hai ki bhai ye kaise bardasht kar raha hai. Aur phir jaisa Dishan ne kaha ki like ek jo ek kaise bolte hain ek impression hai ki wo mat soft hota hai, wo nahi hai. To phir how do you sustain this? Bas jigar hona chahiye wo beating ka. नहीं बस यही होता है कि यू आर ट्रेन मतलब इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग करते हो ट्रेनिंग करनी पड़ती है वो भी 2-3 महीने नहीं होती साल लग जाते हैं किसी को 5 साल लगते हैं किसी को 10 साल लगते हैं किसी को 15 साल लगते हैं चांस नहीं मिलता लेकिन कोई 6 महीने में तैयार हो जाते हैं लेकिन इट डिपेंड्स ऑन यू एंड आपके जिगर ये वो जो आपकी बॉडी भाई जैसे कि हम फ्रांस में हमारे हफ्ते में 2-3 शो होते हैं हर हफ्ते के हफ्ते और आठ शो में दो से तीन शो होते हैं हर हफ्ते हफ्ते लाइव इवेंट्स होते हैं अक्रॉस ऑल फ्रांस बेल्जियम स्पेन में जाते रहते हैं हम प्लस 2-3 शो होते हैं और हर बंदे के 2 मैच मिनिमम होते हैं एक सिंगल मैच अटैक की मैच जो भी होता है और आखिर में फाइनल मैच होते हैं 4 vs 4, 5 vs 5 तो ये टीम भी होता है अटैक टीम होता है तो हमें झेलना पड़ता है फिर शो करके आओ घर पहुंचो 3 बजे जाकर होटल जाओ 4 बजे होटल पहुंचते पड़ते हैं फिर 6 बजे फिर 7-8 बजे फिर उठना पड़ता है जिम जाओ फिर स्लीपिंग भी नहीं होती फिर यही ट्रैवलिंग जिम स्लीप फिर लेकिन so, लेकिन बादशाह हाउ डू यू डील विद आई मीन पेन ऑब्वियसली बात है कि आपने ऐसे बाउट्स लड़े होंगे जिसमें इफ यू कम अप अक्रॉस अ अपोनेंट लाइक टाइनी मतलब तो फिर ये कैसे डील करता हाउ डू यू दिमाग के साथ दिमाग लड़ाना पड़ता है जब बंदे का ये 140 किलो करता है मैं 102-3 करता हूँ 40 किलो का फर्क है तो इन 40 किलो का जरा इक्वल करने के लिए बंदे को दिमाग इस्तेमाल करना पड़ता है तो ऐसी जगह मारना पड़ता है स्पेसिफिक मूव्स वगैरह होती है जहाँ पे ये गिर सके जब गिर जाए फिर जितना मारो तो तब तक जितना मार्शल मारो क्योंकि जब उठेगा तो टाइम से कभी आपका हुआ जी हुआ भी हुआ भी क्या उसका नतीजा क्या निकला बस किसी ने जीता है यू हैड यू हैड मैचेस विद हिम एंड व्हाट हैपेंड 1-1 इट वाज विद हिम 1-1 व्हाट 1-1 1-1 या 1-1 ही वन वन मैच फ्रॉम यू या ही इज ओनली वन did you give him the match or no he has the Pakistani he has the Pakistani power Pakistani power that's why I've come to the soul to see the power you know what this man has in him you know I think you're the best ambassador for Pakistan right now great talking to you guys and we'll our show continues but we have to take a break right now sab log exclusive dekh rahe hain aap aur jin logon ko professional wrestling ka shauk hai ya सब एक्सक्लूसिव देख रहे हैं आप और जिन लोगों को प्रोफेशनल रेसलिंग का शौक है या सब एक्सक्लूसिव देख रहे हैं आप और जिन लोगों असिस्टेंट डायरेक्टर प्रोजेक्ट्स फॉर द कंपनी सारम जी ये बताएं कि प्रो रेसलिंग कैसे बोलते हैं कैसी फील्ड है जहां पर इट्स वेरी मेल डोमिनेटेड अब हम देखते हैं अमेरिका में बहुत ज्यादा मतलब उसमें औरतों का रोल भी है फीमेल रेसलर्स हैव आल्सो कम अप लेकिन इन पाकिस्तान आपने इस कंपनी में ज्वाइन किया यू डीलिंग विद पीपल मतलब इतने भारी भारी भरकम लोग तो मतलब हाउ डू दे लाइक रिस्पॉन्ड टू यू आई मीन जैसे आप लोग की रिलेशनशिप कैसी होती है ऑफिशियल्स की ऑर्गेनाइजर्स की विद प्रो रेसलर्स Actually, it's completely like family. They people are so cooperative. They're very cooperative. Okay. And we are also very cooperative. So we have a very nice family sort of relationship. हमने सुना है कि wrestlers का बड़ा short temper होता है. No. It's completely not like that. You have talked to Tiny. He's such a friendly man, or he is the sweetest guy. अभी हमारे पास जितने भी wrestlers हैं उनमें. हाँ. तो he loves Pakistani food. He always give us comments कि मुझे different colors का food पसंद है, and I have to experience everything. तो सबके साथ इनको आपने कहा होटल में ठहरा हुआ है स्टेइंग इन द होटल तो खाने का बिल कितना अब तक आ गया आप लोगों मतलब बजट इन छोटी चीजों को नहीं देखे हम कोशिश करें टेल मी व्हाट यू लाइक अबाउट पाकिस्तानी फूड व्हिच फूड बट यू बेस्ड इन यूके सर चिकन टिक्का इज द नेशनल भारत द नेशनल डिश कीमा Keema, okay. That relates to you because I think you make keema of your opponents in the ring. So you like to have keema? I mince them up, man. And any other dish? I like your
the drink, lima. Lassi. Lassi. Sweet lassi. Lassi. Okay, lassi. Okay. Yeah, so keema. You got both things right, because lassi is also a drink which is normally favored by desi wrestlers. Oh, yeah. So you're on the right track. Yeah, sweet lassi. But tell one thing, what's your diet like? I eat 3 whole chickens a day, man, you know. Okay. The whole chicken, 3 of them a day, man, every single day. Okay. You know, so a lot of food goes down, you know. Obviously, but luckily, you know, the hotel that I'm in, you know, kind of buffet is quite nice, so it serves my purpose. There would have been no other option except to set you up for the buffet, because if they're served you a la carte, it would have been a big problem. No, you got the food on point, man. Pakistan, your food's on point. That's why I'm happy to stay as long as that's possible, what we man. Say. We tell people, please come to Pakistan, you'll enjoy your stay in Pakistan. Yeah, they're very nice people. Cool, don't listen to what's being said. Nah. Lekin, Baadshah, aapka jaise diet, basically, you follow a special diet plan? Yeah, अच्छा आप लोग अनलाइक अदर स्पोर्ट्स दूसरे स्पोर्ट्स में तो कहते हैं ना कि नहीं जी वो बेक्ड पोटैटोस खाओ और मतलब रेड मीट मत खाओ और नहीं मैं सब कुछ खाता लेकिन यू ऑल आई थिंक नीड टू गो जो मिलता खाता हूं हाई प्रोटीन डाइट होती है ओके कभी कार्ब्स को ऊपर कर देता हूं कभी नीचे कर देता हूं डिपेंड्स होता है और साथ साथ जिम भी जाने पड़ते जिम पर अच्छी स्लीप ट्रेनिंग But every 2 hours, you have to eat something. So, 2-3 hours, you have to eat something. Sustain karne ke liye matlab jo energy aap karta hai. Usmani is from matlab obviously isko Arabic food bahut pasand hoga. Koi dumon tumhe na chudai mila labuf. Ya shawarma bahut mashhoor ho gaya na asal mein. We have lot of shawarma in Karachi. Yeah, shawarma. You like shawarma? Yeah. We have a lot of Middle Eastern food here, but you tried the Pakistani food? Si j'aime bien la manger pakistanais. Ouais, j'aime bien chicken masala, samosa, biryani. Naam yaad aa gaya isko. Naam sare yaad. Biryani is the best. Very tasty. Very tasty. Good. Biryani. When you come the next time for the fights, we'll ensure the fights are also very tasty. So Thank that you. People enjoy the fights when they watch the fights. Shahid Ahmed, tell me, when do you plan to have the first event? 16 to 22nd May, our first phase will start. First phase will start in May. Inshallah, 17th, we will go to Karachi. Show करने जाएंगे. ठीक है. How many wrestlers will be taking part in that? All 25. All 20 wrestlers हैं. Okay. बाकी सब पूरा staff हो गया. दिन में आप लोग मतलब कितने bouts करेंगे? इसके different formations हैं, जिसमें single bouts हैं, tag team हैं, फिर उसके बाद different जो है. तो इस चीज को हम लोग like basically मैं ये पूछ रहा हूँ. आप एक एक family वो आना चाहती है देखने के लिए प्रो रेसलिंग तो मतलब व्हाट विल ऑफरिंग देम मतलब कितने घंटे का उनको एंटरटेनमेंट उनको स्पोर्ट्स कंपटीशन देखने मिलेगा लाइक इफ दे कम तो मतलब कितना टाइम आप लोग लेंगे बिल्कुल इसमें तकरीबन दो घंटे से तकरीबन दो सवा दो ढाई घंटे का ये प्लान एक्शन होगा जी जी इट्स लाइक अ बेसिकली T20 मैच से थोड़ा कम T20 मैच 30 घंटे का चलता तो आप लोगों ने कोई वेन्यू पिक किया है यहां पर वेन्यू भी अभी हमारी बातचीत चल रही है लेकिन वी आर लुकिंग फॉर द बिग वेन्यू क्योंकि यहाँ पे जिस तरीके से रिस्पांस आ रहा है और हम लोग देख रहे हैं कि बड़े वेन्यूज को फाइनल करें क्योंकि एक एक रेसलिंग में की ये चीज है प्रो रेसलिंग में के बाकी स्पोर्ट्स में तो क्रिकेट में फुटबॉल वगैरह में तो आपको पता होता है स्टेडियम है उसमें लोग बैठे हैं 25,000 आदमी आप लोग का रेसलिंग का बिकॉज द एरिया इज रिस्ट्रिक्टेड तो ये आप लोग के लिए काफी मतलब दिस विल बी अ मेजर टास्क फॉर यू ऑल टू पिक द राइट वेन्यू के जहाँ पर मैक्सिमम कैपेसिटी आप लोग की हो लोगों को इसमें कोई शक नहीं है कि ये बहुत बड़ा टास्क है और जो लिमिटेशंस टेक्निकल हैं हमारी उसको भी हम लोग देख रहे हैं और हम लोग देख रहे हैं कि मैक्सिमम क्राउड को हम लोग वहां पे कर सकें अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इंडोर जिमनेजियम्स नहीं है सिवाय इस्लामाबाद का हमें एक अच्छा वेन्यू मिला ठीक है और लाहौर और कराची के लिए हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि बेस्ट तीन वेन्यूज को इस वक्त हमें गवर्नमेंट या वो इदारे हमें सपोर्ट करें उन वेन्यूज को करने के लिए ताकि हम लोग पाकिस्तान का इमेज बड़ा अच्छा दे सकें क्योंकि अगर हम लोग किसी ऐसे वेन्यू पे चले जाते हैं अगेन वही आ जाता है कि हमारा इमेज जो है बहुत इम्पोर्टेंट है हमारा मेन मकसद भी यही है कि ग्रीन फ्लैग जो है ना कहीं डाउन नहीं हो हर चीज में हम लोग मतलब बेसिकली सारा शायद जो कह रहे हैं आप लोग का टारगेट ये है कि
पाकिस्तान को आप लोग ने एक मार्केट बनाना है प्रोफेशनल रेसलिंग के लिए, मतलब वेयर एवर प्रोफेशनल रेसलिंग इज हेल्ड द प्रोफेशनल रेसलर्स शुड बी अट्रैक्टेड टू पाकिस्तान के जी इट्स अ बिग ब्रांड एंड लेट्स गो एंड टेक पार्ट इन प्रो रेसलिंग एंटरटेनमेंट अबाउट्स. बिल्कुल बिल्कुल, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट एंड वी आर ऑल द एफर्ट्स कि हम इसको उस लेवल पे लेकर जाएं. ओके ओके, जिशन यू आर बेस्ड इन द मिडिल ईस्ट, लाइक दुबई इज लाइक अ मेजर अट्रैक्शन फॉर इंटरनेशनल स्पोर्ट्स. हमारी क्रिकेट टीम तो अब सारे मैचेस वहीं जाके खेलती है, पीएसएल भी वहीं हो रहा है. तो नेक्स्ट स्टेप विल बी दुबई इफ आई एम नॉट मिस्टेकन. जी बिल्कुल, इंशाल्लाह नेक्स्ट स्टेप हम लुकिंग फॉरवर्ड टू डूइंग इट इन दुबई. लेट्स सी हाउ थिंग्स मूव ऑन फ्रॉम पाकिस्तान. मगर वो एक सेकंड ऑप्शन जो हमारी नॉट ऑप्शन बट सेकंड फेज हमारा जो दुबई का है वो इंशाल्लाह हमारा पाकिस्तान में जैसे ही हम इसको स्टेबल करेंगे उसके बाद हम वो स्टार्ट. ठीक है ठीक है, मैं एक छोटा सा ब्रेक ले रहा हूँ. ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम ये शो वाइंड अप करेंगे एंड वी हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. वेलकम बैक, देख रहे हैं आप सुपर एक्सक्लूसिव. और आज जो है प्रो रेसलर्स हमने इनवाइट किए अपने शो में और स्पेशल शो है ये और हम बात कर रहे थे प्रोफेशनल रेसलर्स से. और प्रोफेशनल रेसलर्स जो होते हैं कितनी वो मेहनत करते हैं अपने तैयारी करते हैं फाइट्स के लिए और कितना उनको मतलब अपने ऊपर टाइम देना पड़ता है और इन फाइट्स की तैयारी के लिए, इसका अंदाज़ा आप मुझे देखे तो नहीं लगा सकते. लेकिन जब मैं अपने जो जिनको हमने इनवाइट किया इनको जब मैं कहूँगा कि थोड़ा खड़े हो जाए और मेरे साथ आगे खड़े हो जाए तो फिर आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि प्रोफेशनल रेसलर्स में और आम आदमी में क्या फर्क होता है. टाइम कैन यू जस्ट कम हियर प्लीज, यू जस्ट नीड टू स्टैंड प्लीज, नथिंग एल्स. ओके, आई एम अ वेरी नाइस मैन एंड दैट्स ये टाइनी है. अब टाइनी इनको क्यों कहा जाता है ये मुझे नहीं समझ में आता, लेकिन टाइनी इनका मतलब जो है रेसलिंग नेम है. और अगर आप टाइनी की सिर्फ बॉडी देखें या बाइसेप्स देखें तो आपको अंदाजा हो जाता है कि मतलब ये कितना टाइनी है. और ये जो है ये एक्शन में आप लोगों को नजर आएंगे कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में इसी साल प्रोफेशनल रेसलिंग की जब यहाँ पर बाउट्स होगी. बादशाह खान भी है हमारे साथ. बादशाह आप भी प्लीज आइए, जरा ज्वाइन करें इस तरफ जाए बादशाह. अच्छा मुझे ये बताएं आप दोनों तरह जो हैं मतलब जो आप लोग रेसलिंग करते हैं मतलब एक सबसे कॉमन क्या आप लोग का होता है ना, क्या हेड लॉक और क्या कहते हैं लॉकअप होता है, लॉकअप वो क्या चीज होती है वो जरा लॉकअप. मैं जरा पीछे हो जाता हूँ दे मुझे लॉकअप. आपको बता दूं कि ये लॉकअप पीने के लिए सही है. हम अगर फंस गए ना